हाय गाइस, वेलकम टू ऑटो सेंस। ऑटो सेंस में आज एक स्विफ्ट आई है जिसके डोर डैमेज है। देख सकते हैं आप, काफ़ी तरह से डैमेज हो चुकी है डोर। ये पूरा अलाइनमेंट आउट हो चुका है इसका। अपने पास में डेंट पेंट के लिए आई हुई है गाड़ी। ये गाड़ी कंपनी में जाके आ चुकी है, जाके इसका डोर रिप्लेस बताए हुए दोनों भी, बट हम इसको रिपेयर करेंगे और अच्छे से अच्छी तरह रिपेयर करेंगे बेस्ट क्वालिटी में। इस वीडियो में एंड तक बने रहे।